दोस्तों अगर आप हेडफोन इस्तेमाल करते हो तो अक्सर आपको ये प्रॉब्लम बहुत आती होगी, या जब आप गेम खेल रहे होते हैं तो आपको ये पता नहीं चलता है कि एनिमी राइट से आ रहा है या लेफ्ट से आ रहा है। फुट स्टेप की जो आवाज़ होती है वो हेडफोन में मिक्स हो जाता है। या कभी कभी ऐसा होता है कि जब हेडफोन में आप कोई चीज़ सुन रहे होते हो तो एक साइड पे आवाज़ ज़्यादा आता है, दूसरे में कम आता है। तो ये प्रॉब्लम आपके हेडफोन में नहीं, आपके मोबाइल की सेटिंग में होता है। तो ये ठीक कैसे होता है, अपने मोबाइल की सेटिंग पे क्लिक करो, फिर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करो। यहाँ आपको एक ऑप्शन शो होता है शॉर्टकट्स एंड एसेसिबिलिटी। ये ऑप्शन हर मोबाइल की सेटिंग में होता है, या फिर आपके पास सिर्फ एसेसिबिलिटी शो होगा। तो इस पर क्लिक करो और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करो, एसेसिबिलिटी पर दोबारा क्लिक करो, फिर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करो, ऑडियो एडजस्टमेंट पर क्लिक करो। तो सबसे पहले मोनो ऑडियो, अगर ये आपके मोबाइल में ऑफ है तो इसे ऑन कर दो। इससे क्या होता है कि आपके हेडफोन में दोनों साइड पे एक जैसे आवाज़ आएगी। उसके बाद नीचे ऑडियो बैलेंस जो है, आपने इसे देखना है कि ये सेंटर से लेफ्ट साइड पे ज़्यादा है या राइट साइड पे ज़्यादा है। तो आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल सेंटर में लाना है। इससे क्या होगा कि आपके हेडफोन के दोनों साइडों की आवाज़ जो है वो इक्वल हो जाएगा, एक बराबर हो जाएगा। और गेम खेलते वक्त आपको एनिमी की फुट स्टेप की जो आवाज़ है वो आपको राइट साइड से भी आएगी और लेफ्ट साइड से भी आएगी कि कौन से साइड से आ रहा है एनिमी।